नमस्कार पॉजिटिव भारत सहित मु विकास बुलेटिन आरंभ करबा हेडलाइंस रो सीआईआई रो वार्षिक बैठक रे प्रधानमंत्री को उद्बोधन आजिरो नुवा भारत नुवा दुनिया सह चालिबा को तत्पर वर्तमान सरकार राष्ट्र हित रे बड़ निष्पत्ति नेबा को प्रस्तुत सब प्रकार निवेश को स्वागत करूची भारत बोली कहिले प्रधानमंत्री राज्यसभा रे भावुक हेले उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू विरोध करिबा आळरे गृहर मर्यादा न रखिबा दुर्भाग्यपूर्ण मंगलवार विरोधी व्यवहार जोगु सारा राति सोइपारि नथिबा कहिले राज्यसभा रा अध्यक्ष सभा अनिर्दिष्ट काल पर्यंत लोकसभा स्थगित प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी गृहमंत्री अमित शाहंक सह सोनिया गांधी एवं अन्य दलर नेतांक सह आलोचना कले बाचस्पति ଭବିଷ୍ୟତରେ ଗୃହରେ ଚର୍ଚ୍ଚା ଏବଂ ଆଲୋଚନାକୁ ପ୍ରୋତ୍ସାହିତ କରିବାକୁ କଲେ ଅପିଲ କୋଭାକ୍ସିନ୍ ଓ କୋଭିସିଲ୍ଡର ମିଶ୍ରଣ ଉପରେ ଅଧ୍ୟୟନ କରିବାକୁ ଡିସିଜିଆଇର ଅନୁମତି ପୂର୍ବରୁ ମିଶ୍ରିତ ଡୋଜ୍ ପ୍ରଭାବୀ କହିଥିଲା ଆଇସିଏମ୍ଆର୍ ମିଶ୍ରିତ ଡୋଜ୍ ନେଉଥିବା ଲୋକଙ୍କ କରୋନା ସଂକ୍ରମଣର ସମ୍ଭାବନା କମ୍ ନେଇ ଦେଇଥିଲା ତଥ୍ୟ ଚାରି ଓଡ଼ିଆ ଅଲମ୍ପିଆନ୍ ହକି ଖେଳାଳିଙ୍କୁ ସମ୍ବର୍ଦ୍ଧିତ କଲେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ବୀରେନ୍ଦ୍ର ଲାକ୍ରା ଅମିତ ରୋହିଦାସଙ୍କୁ 2,50,00,000 ସହ ଡିଏସ୍ପି ପଦରେ ନିଯୁକ୍ତି ଦୀପେଶ ଏକା ଓ ନମିତା ଟପ୍ପୋଙ୍କୁ 50,00,000 ଟଙ୍କାର ପୁରସ୍କାର ରାଶି ପ୍ରଦାନ କଲେ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଆସିବା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଖବରକୁ ସିଆଇଏର ବାର୍ଷିକ ବୈଠକକୁ ସମ୍ବୋଧିତ କରିଛନ୍ତି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ନିଜ ସମ୍ବୋଧନରେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ କହିଛନ୍ତି ଆଜିର ନୂଆ ଭାରତ ନୂଆ ଦୁନିଆ ସହ ଚାଲିବାକୁ ତତ୍ପର ଅଛି ଆତ୍ମନିର୍ଭର ଭାରତ ଅଭିଯାନର ସଫଳତାର ସହ ବଡ଼ ଦାୟିତ୍ୱ ଭାରତୀୟ ଉଦ୍ୟୋଗ ଉପରେ ରହିଛି ଦେଶରେ ବର୍ତ୍ତମାନର ସରକାର ରାଷ୍ଟ୍ରହିତରେ ବଡ଼ରୁ ବଡ଼ ରିସ୍କ ଉଠାଇବାକୁ ପ୍ରସ୍ତୁତ ଅଛନ୍ତି ଯେଉଁ ଭାରତ କେବେ ବିଦେଶୀ ପୁଞ୍ଜିନିବେଶରୁ ଆଶଙ୍କିତ ଥିଲା ଆଜି ସେ ସବୁ ପ୍ରକାର ନିବେଶକୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ଭାରତ ଆଜି ଅନେକ କ୍ଷେତ୍ରରେ ବିଦେଶ ନିବେଶକୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ସେହିପରି ଭାରତୀୟ ଉତ୍ପାଦର ଗୁଡ଼ିକର ମହତ୍ତ୍ୱ ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ମୋଦି କହିଛନ୍ତି ଆଜିର ପରିସ୍ଥିତିରେ ଦ୍ରୁତ ଗତିରେ ପରିବର୍ତ୍ତନ ହେଉଛି ଆଜି ଦେଶବାସୀଙ୍କ ଆସ୍ଥା ଦେଶରେ ନିର୍ମାଣ ଉତ୍ପାଦ ଉପରେ ରହିଛି କମ୍ପାନୀ ଭାରତୀୟ ହେଉ ତାହା ଜରୁରୀ ନୁହେଁ କିନ୍ତୁ ଆଜି ପ୍ରତି ଭାରତୀୟ ଭାରତରେ ନିର୍ମାଣ ହେଉଥିବା ପ୍ରଡକ୍ଟକୁ ଆପଣାଉଛନ୍ତି ଏହାସହ ମୋଦି କହିଛନ୍ତି ଆମର ଉଦ୍ୟୋଗ ଉପରେ ଦେଶର ବିଶ୍ୱାସର ପରିମାଣ ହିଁ ଆଜି ଦେଶର ଇଜ୍ ଅଫ୍ ଡୁଇଙ୍ଗ ବିଜନେସ୍ ବଢ଼ୁଛି ଏବଂ ଇଜ୍ ଅଫ୍ ଲିଭିଙ୍ଗରେ ବୃଦ୍ଧି ଘଟିଛି କମ୍ପାନୀ ଆକ୍ଟରେ କରାଯାଇଥିବା ପରିବର୍ତ୍ତନ ଏହାର ବଡ଼ ଉଦାହରଣ ବୋଲି ମଧ୍ୟ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି କହିଛନ୍ତି भारत में जो बदलाव आए हैं चाहे सरकार की सोच और अप्रोच में हो सरकारी व्यवस्थाओं के काम करने के तरीके में हो वो आप सब स्वयं अनुभव कर रहे हैं देख रहे हैं महसूस कर रहे हैं आज का नया भारत नई दुनिया के साथ चलने के लिए तैयार है तत्पर है जो भारत कभी विदेशी निवेश से आशंकित था आज वो हर प्रकार के निवेश का स्वागत कर रहा है जिस भारत की टैक्स से जुड़ी नीतियों से कभी निवेशकों में निराशा फैल जाती थी आज उसी भारत में दुनिया का सबसे कॉम्पिटिटिव कॉर्पोरेट टैक्स है और फेसलेस टैक्स सिस्टम भी है जिस भारत में दस्तावेजों में कागजों में कानूनों में उलझाना ब्यूरोक्रेसी की पहचान माना जाता था वहीं आज ईज ऑफ डूइंग बिजनेस रैंक में बड़ी छलांग लगा रहा है जहां सालों तक श्रमिकों को उद्योगों को सैकड़ों कानूनों के जाल में उलझाए रखा गया वहीं आज दर्जनों श्रम कानून चार लेबर कोड्स में समा चुके हैं जहां कभी कृषि को सिर्फ गुजारे का माध्यम माना जाता था वहीं अब कृषि में ऐतिहासिक रिफॉर्म्स के जरिए भारतीय किसानों के देश विदेश के मार्केट से सीधे जोड़ने का प्रयास हो रहा है इन्हीं सब प्रयासों का नतीजा है कि आज भारत में रिकॉर्ड एफडीआई भी आ रहा है और एफपीआई में भी नए रिकॉर्ड बन रहे हैं
ସେପଟେ ଅନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ କାଳ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସ୍ଥଗିତ ହୋଇଛି ଲୋକସଭା ଗୃହ ଅନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ କାଳ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସ୍ଥଗିତ ହେବା ପରେ ବାଚସ୍ପତି ଓମ୍ ବିର୍ଲା ବୈଠକ କରିଛନ୍ତି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ଗୃହମନ୍ତ୍ରୀ ଅମିତ ଶାହା କଂଗ୍ରେସ ଅନ୍ତରୀଣ ଅଧ୍ୟକ୍ଷ ସୋନିଆ ଗାନ୍ଧୀ ଲୋକସଭାରେ କଂଗ୍ରେସର ସଂସଦୀୟ ଦଳ ନେତା ଅଧୀର ରଞ୍ଜନ ଚୌଧୁରୀ ଏହି ବୈଠକରେ ସାମିଲ ହୋଇଥିଲେ ଏହା ସହ ଅନ୍ୟ ବିରୋଧୀ ଦଳର ନେତା ମଧ୍ୟ ଏଥିରେ ସାମିଲ ହୋଇଥିଲେ ବୁଧବାର ଲୋକସଭାର ମୌସୁମୀ ଅଧିବେଶନକୁ ଅନିଶ୍ଚିତ କାଳ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସ୍ଥଗିତ କରାଯାଇଛି ପେଗାସସ୍ ମାମଲା କୃଷି ଆଇନ ସହ ଅନ୍ୟ ପ୍ରସଙ୍ଗରେ ବିରୋଧୀ ଦଳ ପ୍ରବଳ ହଟ୍ଟଗୋଳ କରିଥିଲେ ଫଳରେ ଅଧିବେଶନରେ ଗୃହର କାର୍ଯ୍ୟରେ ବାରମ୍ବାର ବାଧା ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଥିଲା କେବଳ 22% କାମ ହୋଇଛି ଭବିଷ୍ୟତରେ ଗୃହରେ ଚର୍ଚ୍ଚା ଏବଂ ଆଲୋଚନାକୁ ପ୍ରୋତ୍ସାହିତ କରିବା ପାଇଁ ସବୁ ଦଳର ନେତାଙ୍କୁ ଅପିଲ କରିଛନ୍ତି ବାଚସ୍ପତି ଓମ୍ ବିର୍ଲା ଚର୍ଚ୍ଚା ଏବଂ ଆଲୋଚନା ଦ୍ୱାରା ହିଁ ଜନତାଙ୍କ କଲ୍ୟାଣ ହେବ ବୋଲି ସେ ମତ ମଧ୍ୟ ଦେଇଛନ୍ତି ସେପଟେ ମଙ୍ଗଳବାର ଦିନ ରାଜ୍ୟସଭାରେ ବିରୋଧୀ ସାଂସଦମାନଙ୍କର କାର୍ଯ୍ୟକଳାପକୁ ନେଇ ଗଭୀର ଦୁଃଖ ପ୍ରକାଶ କରିବା ସହିତ ଭାବୁକ ହୋଇପଡ଼ିଲେ ରାଜ୍ୟସଭା ଅଧ୍ୟକ୍ଷ ତଥା ଉପରାଷ୍ଟ୍ରପତି ଏମ୍ ଭେଙ୍କୟା ନାଇଡୁ ସରକାରଙ୍କ ନୀତି ନିଷ୍ପତ୍ତିକୁ ବିରୋଧ କରିବା ସ୍ୱାଗତଯୋଗ୍ୟ ମାତ୍ର ବିରୋଧ କରିବା ଆଳରେ ଗଣତନ୍ତ୍ରର ପବିତ୍ର ମନ୍ଦିର ସଂସଦ ଗୃହର ମର୍ଯ୍ୟାଦା ନ ରଖିବା ଅତି ଦୁର୍ଭାଗ୍ୟପୂର୍ଣ୍ଣ ବୋଲି କହି ନିଜର କୋହ ସମ୍ପରଣ କରିପାରିନଥିଲେ ରାଜ୍ୟସଭା ଅଧ୍ୟକ୍ଷ ଭେଙ୍କୟା ନାଇଡୁ ମଙ୍ଗଳବାର ଦିନ କିଛି ସାଂସଦ ଯେପରି ହଟ୍ଟଗୋଳ କରିବା ସହିତ ଟେବୁଲ ଉପରେ ଛିଡ଼ା ହୋଇ ଫାଇଲ୍ ଫୋପାଡ଼ିବା ଭଳି ଅଗଣତାନ୍ତ୍ରିକ କାର୍ଯ୍ୟ କରିଥିଲେ ସେପରି ଘଟଣାକୁ ନେଇ ରାତିସାରା ଶୋଇପାରି ନାହାନ୍ତି ବୋଲି ଅତି ଦୁଃଖ ଆଉ କ୍ଷୋଭର ସହ ପ୍ରକାଶ କରିଥିଲେ ରାଜ୍ୟସଭା ଉପାଧ୍ୟକ୍ଷ I rise in deep anguish to place on record the way this august house is being subjected to sacrilege and that too propelled by a sense of competition among some sections of the house since the commencement of this monsoon session everything said or done violating hurting or destroying this sacredness of any place amounts to an act of sacrilege we are a land of temples churches mosques and gurudwaras these are holy places with demarcated sacred areas which are known as sanctum sanctorum the parliament the apex legislature of our country is regarded as the temple of democracy the table area where the officers and supporters of the reporters of the house the secretary general and the presiding officer are seated is considered as the holy sanctum sanctorum of the house a certain degree of sacredness is attached to this place in our temples devotees are allowed only up to this sanctum sanctorum and not beyond entering this sanctum sanctorum of the house in itself is an act of sacrilege it has been happening as a routine for some time I am distressed by the way this sacredness was destroyed yesterday while some members sat on the table some others climbed on the table of the house perhaps to be more visible in such acts of sacrilege I have no words to convey my anguish and to condemn such acts as I spent a sleepless night ମଙ୍ଗଳବାର ଲୋକସଭାରେ 127ତମ ସମ୍ବିଧାନ ସଂଶୋଧନ ବିଲ୍ ପାରିତ ହେବା ପରେ ଆଜି ରାଜ୍ୟସଭାରେ ମଧ୍ୟ ଏହା ପରେ ଚର୍ଚ୍ଚା ହେବା ପରେ ଏହାକୁ ପାରିତ କରାଯାଇଛି ଏହାପରେ ଏହା ଏକ ଆଇନରେ ପରିଣତ ହେବ ରାଷ୍ଟ୍ରପତିଙ୍କ ମୋହର ପରେ ସମ୍ବିଧାନ ସଂଶୋଧନ କରି ଓବିସି ସଂରକ୍ଷଣ ବିଲ୍ ପାସ୍ କରିବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ସରକାର ଏବଂ ଏନେଇକି ବିଶେଷ ଭାବେ ଆଲୋଚନା ମଧ୍ୟ ଏବଂ ଚର୍ଚ୍ଚା ମଧ୍ୟ ହୋଇଛି ବିଲ୍ରେ ସଂଶୋଧନ କରାଯାଇ ନିଜସ୍ୱ ଜାତିଭିତ୍ତିକ ତାଲିକା ତିଆରି କରିବା ପାଇଁ ରାଜ୍ୟ ଏବଂ କେନ୍ଦ୍ରଶାସିତ ଅଞ୍ଚଳକୁ କ୍ଷମତା ପ୍ରଦାନ କରୁଛି ଓବିସି ସଂଶୋଧନ ବିଲ୍ ରାଜ୍ୟସଭାରେ ଏ ପ୍ରସଙ୍ଗରେ ବକ୍ତବ୍ୟ ରଖି ବିଲ୍କୁ ଐତିହାସିକ କହିଛନ୍ତି କେନ୍ଦ୍ର ଶିକ୍ଷାମନ୍ତ୍ରୀ ଧର୍ମେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରଧାନ ଓବିସିଙ୍କୁ ମୋଦି ସରକାର ସାମ୍ବିଧାନିକ ଅନୁମୋଦିତ ସଂରକ୍ଷଣ ଦେଇ ଆସୁଛନ୍ତି କଂଗ୍ରେସ ସରକାର ବହୁ ବର୍ଷ ଯାଏଁ ସଂରକ୍ଷଣ ଲାଗୁ କରିନଥିଲେ ବରଂ ମୋଦି ସରକାର ତାହାକୁ ପୂରଣ କରିଛନ୍ତି ବୋଲି କହିଛନ୍ତି କେନ୍ଦ୍ର ଶିକ୍ଷାମନ୍ତ୍ରୀ ଧର୍ମେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରଧାନ ଆଉ କିଛି ଖବର ଦେଖିବା କିନ୍ତୁ ବୁଲେଟିନ୍ରେ ସମୟ ହୋଇଛି ଏକ ଛୋଟ ବ୍ରେକ୍ର ବ୍ରେକ୍ ଚାଲିଛି ଲଗେଇଦେ କଙ୍ଗି କରିଦେ
ब्रेक परे फेरिबा खबर को कोवैक्सिन एवं कोविशील्ड रो मिश्रण उपरे अध्ययन करबा को अनुमति देछि डीसीजीआई किछि दिन तळे आईसीएमआर तरफ रु कोवैक्सिन ओ कोविशील्ड रो मिश्रित डोज उपरे एहा अधिक प्रभावशाली होई पारे बोली कह जाउतला एभलि मिश्रित डोज नेउथिबा लोकक शरीर रे कोरोना संक्रमण रो संभावना कम रहउछि शरीर रे अधिक रोग प्रतिरोधक शक्ति सृष्टि करुछि एहा को नजर रखी कोविशील्ड एवं कोवैक्सिन रो मिश्रण को नै अध्ययन करबा पई ड्रग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया बा डीसीजीआई अनुमति देचंती जहां आईसीएमआर तरफ रु कोवैक्सिन एवं कोविशील्ड रो मिश्रित डोज नै अधिक गवेषणा पई कुआ जाउतला ताहाकु एबे डीसीजीआई पक्षरु ग्रीन सिग्नल मिलि सारिछि अधिक अपडेट नबा न्यूज रूम रे मोर सहयोगी निहारिका अछंती निहारिका ज देखिबा जे कोविशील्ड कोवैक्सिन को डिफरेन्टली दिया दुईटी डोज लोक मैंने नौते कोवैक्सीन दुईटी डोज नौते कोविशील्ड दुईटी डोज नौते कि बर्तमान जहाँ कहुच्छे जे दुईट वैक्सीन को मिसाइक मिलित भाव में मिश्रित डोज नापी कि आग को एने कि आसीपा बाट फिटिपे एने कि डीसीजीआई पक्षर अनुमति प्रदान करूँगी मेडिकल रिसर्च कि लानसेट पक्षर कि भारतीय जो गवेषणा अच्छी आईसीएमआर पक्षर कौन डेवलपमेंट आसूरिका निश्चय भाव में विकास सबुठ बड़ कथा हूँ जोटा कि समस्ते वेट करते जे डीसीजीआई रो अनुमति मिले कि जे जो वैक्सीनेशन मिक्सिंग प्रक्रिया कारण एत पर्यंत कह वैक्सीनेशन मिक्सिंगटा गोटे कह जस्ट गोटे डिस्कसन में रही जाइए जदि आप लैंडसेट कथा कौन बहुत आगर यूएसए रे अलरेडी से डिसीजन नहीं सारी आग को जाकि वैक्सीन आमर ये कोवैक्सीन कोविशील्ड कथा कहे आम कि बाहर यूएसए कंट्री रे अलरेडी आप फाइजर कथा कहतु जनसन एंड जनसन कथा कहतु से मिक्सिंग वैक्सीनेशन अलरेडी रिसर्च चली किंतु वर्तमान जदि आम इंडिया कथा कहचे जे प्रथम वर्तमान डीसीजीआई रो अनुमति आज मिली जोटा कि गोटे बहुत भल खबर किंतु ता पूर्वरु किछि दिन तले आईसीएमआर पक्षर डीसीजन निया सरी जे ए वैक्सीनेशन प्रक्रिया को मिक्सिंग वैक्सीनेशन प्रक्रिया को आग को निपरिक आम मुझक चाहूँ जे प्रथम जपरिक गोटे से माने ट्रायल नहीं थे फोर्स ट्रायल जहाँ कौन जे गोटे कोवैक्सीन तापर गोटे कोविशील्ड जोटा कि भारत बायोटेक आ सेरम से एग्रीमेंट सहित कराने गोटे छमास गैप्रे आठरु आईसीएमआर पक्षर ये तथ्य आसला जे जो प्रकार इंपैक्ट है लोक उपरे जना पड़ा जे से रोग प्रतिषेधक शक्ति बेसी बढ़ी जाउची जदि सेम वैक्सीन रो दीटा डोज निया जाउची ता अपेक्षा जदि अदर दीटा अदर वैक्सीन रो सिंगल सिंगल डोज निया जाउची तेणु से इम्युनाइजेशन पावर टा बेसी बा एंटीबॉडी बेसी क्रिएट होउची प्रथम कथा एया थिला किंतु ता परे डीसीजीआई अनुमति रो इम्पोर्टेंसटा बहुत रही जे डीसीजीआई अनुमति न देला जाय ए प्रक्रिया को कंप्लीट भाव आग को निया जाय पारु नथिला बा लोकों ऊपर ट्रायल नवा आरंभ हो नथिला किंतु वर्तमान पई डीसीजीआई ए अनुमति देबा परे वर्तमान संपूर्ण भाव में जेते जेमती कि तमिलनाडु रे वेलोर रे क्रिश्चियन कॉलेज रे ए जो गवेषणा आरंभ होई जे डिफरेंट दीटा डोज निया दिया जाउची और से जना पड़ी एटा बॉडी उपरे बहुत इंपैक्ट करुची और डीसीजीआई ये अनुमति देला ता पछरे रही एक्सीडेंटली जड़े लोक को तमिलनाडु रे एमती जे प्रथम कोवैक्सीन दि जाइला किसी दिन बैक गैप्रे कोविशील्ड दिखाई किंतु परवर्त समय जना पड़ा जे तार रोग प्रतिषेधक शक्ति बा कोरोना सहित कोरोना भूताणु सहित लड़े करार क्षमता बेसी बढ़ी जा जोटा कि जमती कि नॉर्मल गोटे वैक्सीन दुईटा डोज ने हुए अधिका हो पारे तेणु ए प्रकार प्रक्रिया जदि प्रकृत काम दौर आ वर्तमान समय ताकू तीन शह लोक वर्तमान ट्रायल निटा को फोर्थ ट्रायल कह जमती कि आपड़ जानते जहाँ भी आम वैक्सीन इंडिजेनियस वैक्सीन कथा जदि कह जहाँ भी बाहरी से थर्ड ट्रायल पर्यंत कथा जाऊला वर्तमान जदि दुईटा डिफरेंट वैक्सीन डोजेस दि जाऊँच देन से गोटे फोर्थ ट्रायल हम निश्चिंत भाव में यहाँ अलरेडी आसी सारी से रोग प्रतिषेधक शक्ति को अधिका बढ़े पार्टी निहारी भाव में कितु निहारिका जो देखा भारत एका नुहे आम अनेक विदेशी राष्ट्र कथा कह थाइलैंड वियतनाम से डोज मिक्सिंग को सेठी अलाउड करा जाउची सेठाकार जो हेल्थ फैसिलिटी किंबा हेल्थ ट्रैक करथुबा सेमाने मध्ये अलाउ करचोती भारत रे कोन कोआ जाउची जदि आईसीएमआर को जो डीसीजीआई अनुमति प्रदान करैची वेलोरे जो रिसर्च चालीची ता जदि सफल हुए तबे
केते दिन लागिबो लोक मानको ए मिक्सिंग डोज दिया जीवा पई कि कारण अनेक जगह आमे देखिछु जे डोजेस अवेलेबल नथाय गोटे डोज थिलो अन्य एक ब्रांड रो डोज पाखरे नथाय स्टॉक नथाय एक्जेक्टली बिकॉज़ जेमती आपण कहउतिले काली नीति आयोग रो बीके पॉल भी सेम कथा कहिछंती से कहिछंती जदी ए मिक्सिंग प्रक्रियाटा काम दोउची जोटा कि मोस्टली संभव एटा मोस्टली पॉसिबल बोली कह जाउची कारण एटा ऑलरेडी ट्रायल हे सारिची कहि परंती एक्सीडेंटली हेछि किंतु एटा हे सारिची आ बीके पॉल को कहबा अनुसार जदी जेमती आमे जानिचे ते किछि समय पई जदी कोवैक्सिन रो किछि कम हे जाउची बा सब समस्त लोक मानको वैक्सीनेटेड करा जाई पारनी कोवैक्सिन द्वारा निश्चय भाव में कोविशील्ड डोज जदि सेकेंड डोज हिसाब से दिखाई जमी आप जानते फास्ट डोज बहुत लोग नहीं सारी कि सेकेंड डोज बेले निश्चय भाव में टीकाकरण समय किसी समस्या देखा देता जदि ये प्रक्रिया सफल होश्चय भाव में जेकोसी आपारती वैक्सीन जोटा अवेलेबल थी से दि जापर ये आउ गोटे कथा कहवाक चाहूँगी विकास जे बर्तमान कथा उठी जमी का बुस्टर डोज विषय बीके पॉल कहते जमी आम कथा चली दुईटा डोज पर बर्तमान जमी भूताणु म्यूटेशन प्रक्रिया को जाऊँगी हे तो आउ गोटे बुस्टर डोज दरकार हो पारे सेप्टेम्बर सुधा बुस्टर नवाक भी दरकार हो पारे किंतु बर्तमान समय से बीके पॉल कहवा अनुसार जदि ये मिक्सिंग वैक्सीनेशन प्रक्रियाटा कम्प्लीट भाव में सक्सेसफुल होए तो बुस्टर डोज रो दरकार न पड़ी भी पारे एटा होची वर्तमान सबुटारु बड़ अपडेट बोली कहबी निहारी भाबरे बहुत बहुत धन्यवाद निहारिका थिले मो सहयोग जे अधिक अपडेट दउथिले जे किभल भाबरे कोवैक्सिन कोविशील्ड मिक्सिंग डोज नेकी डीसीजीआई रो अनुमति मिलिछि एवं परिवर्ती समय रे यहा उपर अध्ययन करा गले रिपोर्ट सामना को आसिबो जे हा केले केते सक्सेसफुल होउची आसवा परवर्ती खबर को 2016 थिले मात्र 16,62,00,000 मात्र 2021 संख्या वृद्धि पाई पहुँची 29,11,00,000 देश में एवं 29,11,00,000 को वृद्धि पाई एलपीजी उपभोक्ता संख्या ए बाबदे राज्यसभा एक लिखित तो उत्तर मध्यम सूचना देखते केन्द्र पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक राष्ट्रमंत्री श्री रामेश्वर तेली मंत्री सूचना अनुसार 29,11,00,000 एलपीजी उपभोक्ता मध्य 27,29,00,000 उपभोक्ता कैश ट्रांसफर बेनिफिट बा पहल योजनार हिताधिकारी रही उपभोक्ता माने सिलिंडर बुक करिवार 7 दिन मध्य पाखरे सिलिंडर पहुँची बार व्यवस्था थिले मध्य मात्र 2 दिन मध्य पहुँचेबार व्यवस्था करा जाइछि बोली सूचना देइछन्ति केन्द्रमंत्री सबडे देश में कंप्रेस्ड नेचुरल गैस बा सीएनजी एवं लिक्विफाइड नेचुरल गैस बा एलएनजी रो व्यवहार को प्रोत्साहन देवाई समस्त प्रकार व्यवस्था ग्रहण करिसंती केंद्र सरकार ए बाबद राज्यसभा सूचना देइछंती केंद्र पेट्रोलियम एवं नेचुरल गैस राष्ट्रमंत्री एथिपई देशव्यापी विभिन्न प्रकार नेटवर्क स्थापन करा जाउची एबे विभिन्न राज्य में जिते संख्यक सीएनजी स्टेशन स्थापन करा जाइची ताहा आगामी 1-10 वर्ष मध्य आहुरी वृद्धि पाइब एवं यहार संख्या पहुँचव 8,181 से हीपरी स्वर्ण चतुर्भुज कहुवा देशर मुख्य महानगर को